26 पे मैंने रखा हूँ साउंड, और मैं कम करते जा रहा हूँ। देख सकते हो उधर डिस्प्ले भी हो रहा है जब अपन कम करेंगे। और सुपर बेस है, सुपर बेस। 30 इसकी लास्ट वॉल्यूम है। और अभी ड्रॉप आएगा तो बेस का वो सुनना है मेन, तो वॉल्यूम फुल करता हूँ मैं।